नमस्कार। आज दुनिया खबर को स्वागत। आज दुनिया खबर रे गोटे इम्पोर्टाट खबर रही जोटा कि गोटे अवपात सृष्टि होता बंगोपसागर ताहा वर्तमान भूपृष्ठ को क्रॉस कर जाइछि आंध्र प्रदेश काकिनाडा अंचल रे। एहार प्रभाव रे ओडिशार दक्षिण उपकूलवर्ती जिला रे विशेषकर प्रभाव रही जहाद्वारा कि वर्षा प्रबल मात्रा चलती। बर्तमान मालकानगिरी, नवरंगपुर, कलाहांडी, कंधमाल तो यही सब दक्षिण उपकूलवर्ती अंचल रे प्रबल वर्षा लगी रही। सहित जगतसिंहपुर, खोर्धा, पुरी रे मध्य वर्षा हबार संभावना रही। नवरंगपुर जिले में 500 लोक को बन्या आश्रय स्थल को स्थानांतरित करा जायछि। एही अवपात प्रभाव रे आज गोटे सुधा दिन गोटे सुधा यार प्रभाव कमी जीवार संभावना रही बोली पाणीपाग विभाग जणिछि। तेणु आज दुनिया खबर रे यदि आपन को ए न्यूज भल लगुच निश्चित भाव में कमेंट जनातु। तो मु आपन को किसी डेली जो इम्पोर्टाट न्यूज रोची ए चैनल माध्यम आपन को प्रोवाइड करी। न्यूज जानले भी आपन को करेंट अफेयर रे आपन को हेल्प करिवो। थैंक यू फॉर वाचिंग। जय हिंद, जय भारत।